सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और प्रेस कीजिए बेल आइकन को ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं ये वीवो के Y11 मोबाइल की। दोस्तों ये फ़ोन हैगा सॉफ्ट ब्रेक फ़ोन है। दोस्तों ये फ़ोन हमारा ऑन नहीं हो रहा है। दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे मैं इसकी पावर की दबा रहा हूँ, बट ये ऑन नहीं होगा फ़ोन क्योंकि ये सॉफ्ट ब्रेक हो चुका है। इस पे फर्मवेयर का जो फाइल है गलत फ्लैश होने के कारण ये फ़ोन हो गया है डेड। तो इसको हम कैसे ऑन करेंगे, इसको हम फिर से फ्लैश करेंगे दूसरी फाइल से, उसके बाद करेंगे हम इसको ऑन करके देखेंगे हमारा ऑन होता है कि नहीं होता है। तो देख सकते हो यहाँ पे हमारा फ़ोन अभी भी ऑन नहीं हो रहा है। तो चलिए इसका हम आपको मॉडल भी दिखा देते हैं। और यहाँ पे देख सकते हो इसका मॉडल वीवो Y11। तो चलिए बैटरी को लगाते हैं और इसका ढक्कन भी लगाते हैं। एक बार हम फिर से इसको ऑन करके देखते हैं। तो यहाँ देख सकते हो यहाँ पे फ़ोन ऑन बूट वूट कुछ नहीं हो रहा है, देख सकते हो। तो चलिए हम चलते हैं अपने लैपटॉप पे। पहले तो डेड फ़ोन को आप चेक कर लें कि हमारा फ़ोन पोर्ट बना रहा है कि नहीं बना रहा है, मतलब फ़ोन डिटेक्ट होता है कि नहीं होता है पीसी में। उसके बाद ही फ्लैश कीजिए। नहीं होगा फ़ोन तो फ्लैश नहीं होगा, क्योंकि डिटेक्ट नहीं होगा तो फ़ोन बूट की नहीं लेगा, तो क्या फ़ोन का कनेक्ट होने का कोई चांस नहीं होगा। तो चलिए पहले हम डिवाइस मैनेजर में जाके इसको पहले हम चेक करेंगे। तो चलिए चलते हैं अपने लैपटॉप पे और करते हैं इसको फ्लैश। तो चलिए हम डिवाइस मैनेजर में जाते हैं। ये हमारा डिवाइस मैनेजर आ चुका है। तो चलिए फ़ोन की तरफ चलते हैं। तो देख सकते हो यहाँ पे अभी हमारा कोई डिवाइस नहीं दिखा रहा है, कॉम पोर्ट नहीं बना रहा। तो चलिए वॉल्यूम अप दबा के और डेटा केबल को लगा के देखते हैं हमारा फ़ोन पोर्ट बनाता है कि नहीं बनाता है। पोर्ट बनाएगा तो हम फ्लैश कर सकते हैं इसे। तो चलिए हमने वॉल्यूम अप दबा दिया हुआ है और अब हम डेटा केबल को लगा दिए हैं। तो यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों ये हमारा पोर्ट बना रहा है हमारा फ़ोन। तो यहाँ पे देख सकते हो ये आ रहा है जा रहा दोस्तों। ये हमारा पोर्ट बना चुका है मीडियाटेक का। तो देख सकते रहे आपको हमने दिखा दिए। तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं अपने इसका फर्मवेयर में चलते हैं अब। और करते हैं इसको हम फ्लैश। तो ये हमारी Y11 की फ़ाइल है, इसको हम एक्सट्रैक्ट करते हैं। तो देख सकते हो यहाँ पे हमारी जो है फ़ाइल एक्सट्रैक्ट होना शुरू हो चुकी है। ये इसका फोल्डर क्रिएट हो चुका है और अब हम थोड़ा वेट करेंगे। तो यहाँ पे हमारी फर्मवेयर हो चुकी है एक्सट्रैक्ट। तो चलिए वीवो के अंदर चलते हैं इसके फ़ोल्डर पे और यहाँ पे जाते हैं तो हमको फर्मवेयर बस मिल जाती है दोस्तों। तो चलिए इसको हम कट करते हैं और अपना SP टूल को ओपन करते हैं। SP टूल के ओपन करते हैं अपना लेटेस्ट वर्ज़न।
V5.1804। इसको फुल स्क्रीन करते हैं अपने SP टूल को। तो यहाँ पे टूल हमारा ओपन हो चुका है। तो चलिए यहाँ पे जाते हैं, सेकंड वाले ऑप्शन में चॉइस करते हैं अपना प्रोग्राम, मतलब हमको फर्मवेयर सेलेक्ट करनी होती है, सेकंड वाली स्कैटर लोडिंग फाइल रहती है जो। तो चलिए डेस्कटॉप पर जाते हैं और वीवो के अंदर चलते हैं फर्मवेयर पे। तो ये स्कैटर फाइल को करते हैं लोड। और यहाँ से करते हैं ओपन। तो यहाँ पे हो चुकी है हमारी फ़ाइल लोड। और यहाँ पे हम करते हैं फर्मवेयर अपग्रेड सिलेक्ट और यहाँ से करते हैं हम डाउनलोड पर क्लिक। और चलिए चलते हैं अपने मोबाइल पर। तो यहाँ देख सकते हो ये हमारा मोबाइल है। इसकी हम बैटरी को एक बार निकाल के लगाते हैं इस पर दोबारा। और अब हम फ़ोन को कनेक्ट करेंगे वॉल्यूम अप दबा के, इस पर डेटा केबल लगाएंगे। और यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे हमारा फ़ोन डिटेक्ट हो चुका है दोस्तों। और यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे हमारी जो है फ्लैशिंग होना शुरू हो चुकी है, देख सकते हो आप। तो हम करेंगे थोड़ा वेट और उसके बाद देखेंगे हमारा फ़ोन जो डेड बूट रिपेयर होता है कि नहीं होता है। जो हमारा फ़ोन डेड का प्रॉब्लम था फ्लैश होने के बाद वो ठीक होता है कि नहीं होता है। तो ये अभी हमारा फ़ोन फ्लैश हो रहा है, तो हम थोड़ा वेट करेंगे। और यहाँ पे हमने फर्मवेयर अपग्रेड सेलेक्ट किए हुए हैं, तो ये फ़ोन लोगों पर भी हैंग होगा। तो दोस्तों आपको फर्मवेयर अपग्रेड करके सेलेक्ट करके भी आप इसे फ्लैश कर सकते हो, तो हैंग वाले लोगों का प्रॉब्लम भी दूर हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारी जो है फ्लैशिंग होने वाली है, बस डन। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, तो देख सकते हो यहाँ पे हमारा फ्लैशिंग डन होने वाला है। यहाँ पे 99% डन हो चुका है। देख सकते हो यहाँ पे टिक मार्क का ऑप्शन आ चुका है, जो कि हमारा फ़ोन हो चुका है फ्लैश, डाउनलोड होके लिख के आ चुका है। तो चलिए फ़ोन पर चलते हैं अपने और करते हैं केबल को डिस्कनेक्ट। और यहाँ से हम बैटरी को एक बार निकालते हैं, केबल को डिस्कनेक्ट। और यहाँ से हम बैटरी को एक बार निकालते हैं और दोबारा से लगाएंगे इस पर और करते हैं हम फ़ोन को स्टार्ट। तो यहाँ पे देख सकते हो हमारा फ़ोन जो है स्टार्ट हो चुका है दोस्तों। हमारा जो डेड बूट रिपेयर का प्रॉब्लम था वो दूर हो चुका है। तो ये स्क्रीन की ब्राइटनेस तेज़ होने के कारण हमारा यहाँ ब्लैक हो चुका है दोस्तों। तो हम थोड़ा वेट करेंगे हमारा फ़ोन बूट हो जाए।
और दोस्तों आप देख लिए, यदि ये वीवो में अटका हुआ होगा लोगो में तो भी फर्मवेयर अपग्रेड करके आप सिलेक्ट करेंगे तो भी ये फ़ोन हो जाएगा। बस आपको फर्मवेयर अपग्रेड सिलेक्ट करना है। तो यहाँ देख सकते हो हमारा फ़ोन जो हो चुका है ऑन। तो चलिए इसका हम सेटअप करते हैं। इंग्लिश सिलेक्ट है हमारी, यहाँ से नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, स्किप करते हैं सेटअप को, यहाँ से नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट करते हैं। यूज़ नाउ कॉन्ग्रेचुलेसन आ चुका है दोस्तों, जो कि देख सकते हो आप। और यहाँ पे हमारा फ़ोन हो चुका है फ्लैश। तो दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे चैनल को, और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी मैं ऐसी वीडियो डालूँ तो आप उसे सबसे पहले देख सकें। और दोस्तों देख सकते हो कितनी हमने डेड बूट रिपेयर कितनी आसानी से कर दिया दोस्तों। बस आपको ये ध्यान देना है कि हमारा फ़ोन सिस्टम में डिटेक्ट होगा तभी होगा हमारा फ़ोन फ्लैश, डिटेक्ट नहीं होगा तो जब फ्लैश भी नहीं होगा। तो दोस्तों देख सकते हो हमारा ये फ़ोन बढ़िया यहाँ वर्क भी कर रहा है प्रॉपर तरीके से। तो दोस्तों जाते जाते सब्सक्राइब तो ज़रूर करती जाइए। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा। थैंक यू गाइस।